दोस्तों, मौसम चेंज होते ही हमें मौसम से संबंधित बीमारियां जैसे कि सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार आदि घेरने लग जाती हैं। मैं डॉक्टर विपिन पयाल एक्यू आरोग्यम एक्यूप्रेशर एकेडमी की ओर से आज आपके लिए हाजिर हुआ हूं खांसी का चैप्टर लेकर के। खांसी अगर हमें होती है तो दो तरह की ये खांसी होती है। एक होती है ड्राई कफ, वेट कफ, जिसमें हमें कफ के साथ में या तो बलगम आता है या फिर बलगम नहीं आता है। तो एक्यूप्रेशर चिकित्सा पद्धति में हम इनका उपचार कैसे करेंगे। अगर आपको ड्राई कफ आ रहा है यानी कि सूखी खांसी आ रही है तो आपको एक्यूप्रेशर चिकित्सा पद्धति में एक LU10 नंबर का पॉइंट होता है और दूसरा LU5 नंबर पॉइंट यहाँ पर होगा और LU का 10 नंबर पॉइंट यहाँ पर होगा इंडेक्स फिंगर में। दोनों हाथों में लगाएंगे तो अच्छा होगा। इसमें आप क्या करेंगे, इन दोनों पॉइंट पर आप क्या करेंगे, ड्यूल मैग्नेट जिसका कि येलो वाला पार्ट हमें टेप पर चिपकाना है और इनको इन्हीं जो पॉइंट्स हैं LU10 और LU5 पर इस तरह से लगा देंगे।